हेलो दोस्तों, आज आज मैं ये कैट 6 केबल के इथरनेट केबल के कनेक्शन करने जा रहा हूँ। आप देखिए, अच्छा है, करने में कोई दिक्कत नहीं है। हमारे पास एक क्लैंपर होना चाहिए और ये क्लिप होना चाहिए 2 RJ45 और ये एक लैंड टेस्टर होना चाहिए। ठीक है, इसलिए मैं जो आपको सिखाने जा रहा हूँ ये बहुत आसान है तरीका, ज़्यादा दिक्कत नहीं है। आप आसान से तरीक़ा से सीख सकते हैं। ये लैंड इथरनेट केबल कनेक्शन का बहुत इजी है इसका सॉल्यूशन, इसलिए मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ।